Dear friends, thank you very much for joining the webinar and very good morning to all of you. Hope you are all well and taking all the required precautions. As already Ashwini ji has mentioned that it is a good news that Ministry of Home Affairs have clarified most of the doubts towards the opening of the industry. And today, our experts on the panel, the renowned advocates, Mr. R.C. Mathur and Ashish Mathur from Mathur Associates. They have a rich experience of more than 35 years in their field of the Factory Act and labor laws. So today's webinar will be coordinated by our past president, Shri Ashwini Ji, who is the director of Sunlake Paint Limited, and he has a rich experience for running the industry for more than 30 years. So I request Ashwini Ji to take the further proceedings. Ashwini Ji. Yeah, thank you Sagar Ji. I welcome Shri R.C. Mathur and Shri Ashish Mathur. Both are practicing advocates by the name of Mathur Associates. They have their offices in Ghaziabad and Noida, and they have been associated with the industry for over 30 years, advising the industry on the corporate industrial labor laws, the Factories Act, the ESIPF, everything. And Mr. R.C. Mathur ji, he's a lawyer by qualification, and he's got more than 30 years of experience. He's presently handled senior positions in law of labor advisors in Association of Uttar Pradesh as a chairperson. He has been honored by the industrial association, by the social organization Uttan Swamiti, for doing social activity. He's also been honored by the Western Culture Organization for regular valuable participation. His son, Mr. Ashish Mathur, he's a BA, LLB, and an LLM in corporate laws. He specializes in corporate laws and industrial labor laws. He is presently the General Secretary of the Gautam Budh Nagar, UP, under the Labor Law Advisory Association of Uttar Pradesh. I would request R.C. Mathur ji to give us the insight of throw some light on the questions that are being raised by the most of the members. If you allow me, I'll just put your first question to you. Mathur ji, the government has activated the Epidemic Act, Epidemic Disease Act, and the Disaster Management Act, and please advise what powers the government has under these acts to enforce employers to pay wages to their employees, as well as have other powers to enforce laws within how the industries are run within the premises of the industrial units. Okay. Good morning. Good morning, all. Hope all is well at your ends. And I'll start the question which you asked from us. What is epidemic, right? Disease, right? There's two laws in India. One is Epidemic Disease Act 1897, and another one is Disaster Management Act 2005. Under these, कभी भी कोई भी सिचुएशन अगर ऐसी होती है हमारे साथ इंडिया में जहाँ कुछ नेचुरल क्लाइमेटी होती है या डिजीज से रिलेटेड कुछ चीजें होती हैं, तो गवर्नमेंट के पास कुछ पावर्स हैं जो इस एक्ट में लिखी गई हैं. वो ये मेंशन किया गया है यहाँ पर कि जब भी आप कुछ ऐसे सिचुएशंस होती है इंडिया में, तो आप
सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर्स हैं कि वो इन डिजीजेस से रिलेटेड आशीष जी माथुर जी का वो म्यूट कर दो बिकॉज आपका उनसे इको आ रहा है उनके फोन से. ओके या थैंक यू नाउ. ओके सर प्लीज गो अहेड. तो इन दिस रिलेशन सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट्स के पास पावर्स होती हैं कि वो नेचुरल क्लाइमेटी और डिजीजेस से रिलेटेड जो भी मेजर्स हैं उससे रिलेशन में पब्लिकली उसके लिए नॉलेज दे सकती है, उसके लिए जो मेजर्स हैं नेसेसरी स्टेप्स हैं वो चीज़ों को उठा सकती है. बट बीइंग अ इंडस्ट्री दोनों एक्ट में कहीं भी प्रोविजंस नहीं है इस तरीके की कि वो फोर्स करे प्राइवेट इंडस्ट्रीज को कि वो कुछ भी नेसेसरी स्टेप्स ले. राइट जैसे कि अभी कुछ दिन पहले 29 मार्च को गवर्नमेंट ने ये कहा है कि आपको फुल वेजेस देनी है अपने एम्प्लॉयज को. जो दो भी एम्प्लॉयज हमारे हैं सभी इंडस्ट्री को डायरेक्शन ऑर्डर दिए हैं और कहीं ना कहीं उन्होंने ये भी एक तरीके से फोर्स किया है कि अगर हम लोग नहीं देते हैं जस्ट अ मिनट. आशीष जी वी आप अनम्यूट कीजिए. हाँ आशीष जी वाज लिस्टिंग टू आई हैड कॉल्ड हिम अप फॉर समथिंग. ओके या आशीष जी आशीष जी अनम्यूट करना पड़ेगा आपको. अभी भी नहीं हुआ. या नाउ ऑडिबल टू ऑल. या Yeah, please go ahead. Yeah. So under these such acts, government has power just to have special power to take measures by to take necessary steps towards the disease or towards the some natural calamity, right? So, but we are talking about the industries, the wages and all, right? So there is some powers, there is no provisions in the such acts, epidemic disease act and the disaster management act 2005, right? There is no such powers to the government nor central nor state that they direct to us, they direct to private sector companies that they have to full pay wages for that particular sections, right? There is a special act that is industrial disputes act, right? This is labor laws that we call labor laws, right? So under these act only one provision is there, that is in factories act, that is layoff. Under this act there is clearly mentioned in the definition of section 2KK that if there any natural calamity or do any emergency in that, right? So you have to take decisions, you have right to power of layoff to the factories, right? निगम जी मिस्टर निगम वसानी सॉरी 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 या आशीष जी सॉरी या सो अकॉर्डिंग टू दिस एक्ट सेक्शन देयर इज वन सेक्शन व्हिच इज डायरेक्शन डायरेक्ट पावर्स दैट इज स्पेशल एक्ट दैट इज इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट व्हिच इज फॉर द इंडस्ट्रियल पर्पस ओनली राइट. अंडर दिस Act. There is a special section that is section 25A, right? In that section, this is mentioning if any company or due to the natural calamity or due to any some emergencies, if industrial sector lockdown, right? So under this, has power to the private sector employers or private sector to disburse his salary up to 50%. Okay. So, sir, this 50% is mandatory, or it is a suggestion by the act? It is a suggestion in that this is a compensation. As a compensation, you can give, right? No, you can give or you have to give. The difference is can and have is a different thing. The mute question
have to give. Okay, up to 50% is mandatory you have to give. Yeah. Okay. Yeah. Or for that you have to give. You have to give the information to the related department, concerned departments like Factory Act or the Labor Office, right? You're going for the layoff, right? And you are adopting that section. According to that section 25A, you are giving in normal situation as well as in such kind of emergency situations, you guys are opting the section, according to section 25, you give the compensation up to 50% to their employees, right? And for that, you are giving information to the department for such situations. Ashwini ji. Sir, in case this is the case where you declare a lockout by the employer. Right. But in such a case, we have not declared any lockdown. It is the government which has forced us to lock down for such a long period. So, are we supposed to be paying that 50% mandatorily even in such a situation? Same. So, as per your opinion, it will remain the same. No, layoff is, if you're going for the definition of layoff in Factory Act section 2KKK, right? Subsection 2KKK, right? There is clearly mentioned if there is a natural calamity also, right? In that situation also, where government takes decision that they are locked down, right? They lock down or the in some particular places that here now the functioning is not mandatory for some time, right? So in this situation, you can also automatically falls in this situation, automatically falls in this circumstances that where you are going for the layoff. And according to the layoff, the provision in the Industrial Dispute Act that you can pay as a compensation up to 50% amount. Okay. Well, Ashish ji, in both situations. Yeah. Anybody else who has a question on this point? Sir, this is up to 50%. So it should be minimum. Sorry. Yeah. My question is same, sir. You can continue. I was asking. It cannot be. One by one, please. Gaganji, ask the question. Interrupting you, please raise your hand. I will unmute that person and he can put his question. Okay? Yeah. So, who's asking first? Amitji. Amitji, please go ahead. After this, GB asking his question. When you mention up to, it has to be minimum 50%. Up to 50% mandatory, it can be 10% also. So, Ashish's question is, it can be 10% also. That maximum is, Amitji, that is maximum up to 50%. That maximum is 50%. Between that, whatever you, in condition to pay the employee, their wages, right? That could be a 10% also, that could be 20, 30, 45, any. That is maximum 50%. There is a provision in that act. It's up to the condition. Okay. Aditya ji, your question, please. Thank you. Good morning, Ashish ji. I'm Aditya again from MacroPage Limited. Good morning, Aditya. Sir, my question is that up to 50% is that the provision is for, is that to be paid on gross or basic? That is on basic, sir, without deduction amount. That is on basic without deduction. All right, thank you. Basic and VDA, right? Yeah. Gaganji, you want to ask any further question? No, sir, that's okay. My question was same, actually. Okay. Anybody else who wants to ask a question? Ashwini ji, this is Ashok from MacroPaints. So what he said is based on basic plus what? I couldn't hear it properly. That is variable diesel allowances, which is in vary state to state, right? Jisko hum mehngai bhatta bolte hain. Including including Dearance allowance, sir. Got it. Theek hai. Thank you. Sir,
सर हम डेली वेजिस पे रहेगा तो उसका क्या करना है? फ्रॉम जयेश पारेख हिंदुस्तान कलर, तो डेली वेजिस पे रहेंगे। हेलो जयेश जी, पार्टी मैं आपकी आवाज, आपकी वॉइस इज नॉट क्लियर। जयेश जी प्लीज आस्क द क्वेश्चन अगेन। आशीष जी जो डेली वेजिस पे है यहाँ पे, उनका क्या रहे, यानी उनका क्या सिनेरियो है डेली वेजिस वाले को? आशीष जी देयर ही इज टॉकिंग अबाउट डेली वेजर्स हु आर एम्प्लॉयड इन द फैक्ट्री। डेली वेजर्स इज लाइक, डेली वेजर्स के लिए मैंडेटरी नहीं होगा, राइट? अगर कोई डेली वेजर्स, आपके यहाँ पर डेफिनेशन समझिए क्या है फैक्ट्री एक्ट में, राइट? डेली वेजर इटसेल्फ जो आपके यहाँ रोज आता है एज पर व्हेन यू हैव रिक्वायर्ड द पर्सन, राइट? देयर इज अ सर्टेन एग्रीमेंट व्हिच इज साइंड बाय द डेट एम्प्लॉई कि व्हेन यू हैव रिक्वायर ऑफ दैट पर्सन दैट डे दैट पर्सन अवेलेबल फॉर यू, राइट? It's a right, but if that daily wages completed 240 working days in a year, right, then he is eligible and he is count as a permanent employee of yours. Okay, so just for आपको ये ध्यान रखना है उसमें, right, कि उसको 240 working days, he is not completed 240 working days with you, with the firm, with the company. Okay, okay. So Jay ji, your question is answered. Yeah, thank you, sir. Thank you. Please mute yourself. And this side is Rajiv Parekh from Godavari Paints. Rajiv ji, good morning. Good morning. Sir, if there are contractual laborers, जैसा factory में अपने पास अपने खुद के permanent payroll पे, खुद के payroll पे 10-20 आदमी है, और दूसरा 2-5-10 आदमी अपन जो loading unloading का काम है, उसके लिए contractual laborers रहते हैं. फ्रॉम अ लेबर कॉन्ट्रैक्टर उसका ऑफिशियल बिल आता है, राइट? तो उस केस में क्या करना चाहिए? मतलब उस केस में द कंपनी इज लायबल टू पे द लेबर कॉन्ट्रैक्टर? सर कॉन्ट्रैक्चुअल लेबर इज अगेन लेबर हु इज टेम्पररी लेबर, राइट? कभी भी कॉन्ट्रैक्चुअल लेबर हमारी परमानेंट लेबर नहीं होती है. And if you go, जो state to state worry करता है, which is called labor license, right? Some state that is applicable on 10 employees, some state that is applicable on 20, right? Right now in UP, this is applicable on 50 employees, right? Which is amended last year, right? जहाँ पे 20 था, अब वो 50 हो गया. तो contractual, if you go for the contractual labor, contract labor act, right? This is a temporary employee. You can terminate that contract anytime, right? When you have a contract with contractor, when you have a agreement with the vendor, right? What the condition is mentioned there, right? Maybe there is some condition where you have mentioned, जहाँ पे आपने लिखा हुआ है कि भाई मैं आप 2 महीने के आपको prior information दूंगा या 1 महीने का information दूंगा या 3 महीने का information दूंगा, right? But again जो agreement है वो उसका violation, that will be count as a this will be violating the contract act, right? Not labor law, right? So as a labor law point of view, जब तक contract labor ने आपके साथ काम किया, जिस भी date तक, उस date तक आपके साथ उनका disbursement हो गया, जिसको आपने verify कर लिया, उनके documents को आपने verify कर लिया, that is a responsibility of the employer, और जो liability आपने उनकी है, वो आपने वो उस वक्त तक complete कर ली, that is enough for that, right? अच्छा सेकंड पॉइंट सर, जो ये गवर्नमेंट ने पीएफ का जो बोला है कि भैया जो पीएफ गवर्नमेंट पे करने वाली है, राइट? तो उसमें जो 15 जो क्लॉज डाला है कि 100 एम्प्लॉइज और वो भी 90% एम्प्लॉइज बिलो सर्टेन अमाउंट, राइट? तो ये जैसे कि अपना बिकॉज आई हैव टू लोकेशंस, गुजरात एंड बॉम्बे. बॉम्बे इज ऑफिस एंड गुजरात इज माई फैक्ट्री. तो गुजरात में मेरे पास जो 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 भी लेबर्स है, सबका लेबर्स का सैलरी सब 15,000 के अंदर ही है, और जो भी 4-5 ऑफिसर ग्रेड के 6 आदमी लोग है, दे आर अबव दैट स्केल. तो उसमें पीएफ का क्या करना चाहिए सर? इसको राजीव जी आप ऐसे समझेंगे, क्लियरली मेंशन है दैट इज अप टू 15,000 जिनकी सैलरी है, नॉट मोर देन 15,000, ओके? अप टू 15,000 की सैलरी है जिनका पीएफ कट रहा है, 90% अप टू द 100 स्ट्रेंथ ऑफ द एस्टेब्लिशमेंट और अ फैक्ट्री, राइट?
नॉन मैन्युफैक्चरिंग और मैन्युफैक्चरिंग बोथ बोथ द सेक्टर्स में किसी के पास अप टू 100 तक एम्प्लॉय है, दैट इज सिंपल कैलकुलेशन दैट 90% ऑफ एम्प्लॉय अगर कवर्ड हैं, पीएफ के मेंबर्स हैं जिनकी सैलरी अप टू 15,000 तक है, उनको वो बेनिफिट मिलेगा, राइट? But when the see labor law comes into state level position, I have two states in Maharashtra state. I have sir, few, if we are talking about the two acts, right? That is special act. That is ESI and the PF. Okay. They both are same in every state, right? They are central acts, not state bodies. Okay, sir. Clear. Some provisions and some rules may differ, right? Right, may differ state to state, but the main rule, like contributions, right, like provisions of withdrawing, right, these are same for all the states. Okay. Ashish ji, somebody wants to, if you could explain this 90% provision all over again. I give you the example, right? That is simple. अगर आप एक कैलकुलेटर उठाएंगे उसमें देखेंगे कि 100 पीपल अगर हमारे पास हैं, राइट? तो 99 अश्विनी जी, यस सर, हाँ, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ. आप जो मैं आप समझा रहा हूँ या जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो ये बताना चाह रहा हूँ, दैट इज आई वांट कि 100 एम्प्लॉइज कहीं है, राइट? तो उसमें 90% उन्होंने बोला दैट 90% वर्कर्स आर फॉल अंडर द पीएफ एक्ट, राइट? देयर इज लॉट ऑफ इंडस्ट्री, लॉट ऑफ एस्टेब्लिशमेंट, स्पेशली द कैटेगरी इज डिजाइन फॉर द वेंडर्स, राइट? लॉट ऑफ इंडस्ट्री जहाँ पर 90% एम्प्लॉय है और वो उनके लिए एप्लीकेबल होगा. लाइक मैं आपको जो बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ये बताने की कोशिश, अगर 90 लोग उसमें से सिर्फ 10 लोगों को छोड़ के 90 लोग अगर हमारे उस प्रीव्यू में फॉल होते हैं, less than 15,000, ओके, देन द एक्ट इज एप्लीकेबल, यू कैन अवेल दैट बेनिफिट. यस सर, आई जस्ट वांटेड टू ऐड टू दैट. When you, from my experience at the website of the PF this time, when you log into the website and you try to file your return, they will there's a statutory button where you have to inform them that your employees, number of employees and the employees less than 15,000. Right. If it comes into that 90%, you will automatically, the calculation will be with the provident fund will only be calculated only on your charges which are applicable. The rest will be sent to the central government for payment to the bank. Right, you are absolutely right. This has happened. Yeah, Mr. Lukhumani Paints, he wanted to ask a question. Thank you so much. Yeah. If the employee is more than 5 to 10 years old in the firm, do we have to still pay the 50% salary, or do we have to still pay the gratitude and everything which has been accumulated? Lukmani ji, that provision is same, right? There is no any such description of the salaries who have more than or who have less than, right? The situation is same. That is 50%, up to 50% to pay the wages. Okay, fine. Okay, thank you so much. Ashok ji, you unmuted yourself. Do you want to ask a question? Yeah. I want to ask this. मैं इसको continuation में चाहता हूँ कि अगर जैसे राजीव जी ने पूछा, अगर किसी आदमी की 3-4 स्टेट में establishment है और सब जगह अलग अलग वो फाइल करता है, returns फाइल करता है, तो इसमें अलग अलग ये माना जाएगा कि सारा ऑर्गेनाइजेशन अगर उसका, आप समझ रहे, अलग अलग हर स्टेट में अलग अलग कोड्स ऑब्टेन किए हैं और अलग अलग कंट्रीब्यूशन हर स्टेट में जमा करा रहे हैं, तो अकॉर्डिंगली वो एक्ट आपके ऊपर एप्लीकेबल होगा, राइट? और अगर आप सेंट्रलाइज कर रहे हैं तो अकॉर्डिंगली वो एक्ट आपके ऊपर होगा. फॉर एग्जाम्पल, आपकी साइट्स हैं 3 जगह पर, राइट? तीन जगह पर हैं और वहां पर लेस देन, दोबारा से वही चीज हो गई कि अगर लेस देन 100 एम्प्लॉइज आपके पास हैं, देन द सेम कंडीशन 90% इज एप्लीकेबल,
राइट right? और कहीं कहीं आपके 20 एम्प्लॉई हैं या 30 एम्प्लॉई हैं या 40 एम्प्लॉई हैं, द सेम कंडीशन 90% ऑफ 20 एम्प्लॉइज, 40% ऑफ द 20 एम्प्लॉइज, और जहां पे एम्प्लॉई है 40 एम्प्लॉइज ऑफ द 90%, राइट, सेम सिचुएशन। अच्छा अच्छा, मैं आशीष जी सिर्फ ये पूछ रहा हूँ, ये आपने एग्जांपल के तौर पे 100 लिया है कि कोई 100 की लिमिट है? 100 एम्प्लॉइज की लिमिट एग्जांपल के तौर पे लिया है। डायरेक्शंस गवर्नमेंट ने दिए हैं अप टू 100 तक जो एम्प्लॉई होगा उनके लिए बेनिफिट है, नॉट एप्लीकेबल फॉर मोर देन 100। जिसके 100 से ज्यादा है तो क्या करेगा वो? अगर 100 से ज्यादा एम्प्लॉई है तो क्या करेगा वो? सर रेगुलर जो कंट्रीब्यूशन है वो वैसे ही पे करेगा, देयर इज नो रिलीफ फॉर दैट पर्सन। अगर आपके पे रोल पे 100 से ज्यादा एम्प्लॉई है तो आपके ऊपर एप्लीकेबल ही नहीं है। हाँ, उसमें आपको वो बेनिफिट नहीं मिलेगा। बेनिफिट ठीक है, थैंक यू, कैन नॉट अवेल दैट बेनिफिट। जी, जस्ट वांटेड टू ऐड टू दिस क्वेश्चन, इफ द नंबर ऑफ एम्प्लॉइज व्हिच इज 100 व्हिच इज थ्रू आउट द कंट्री, सपोज 10 इन दिल्ली, 15, 20 in UP, 30 in Haryana, in Rajasthan. So I have employees all over the country. I am filing their returns at the state level. Mm-hmm. So this 100 number will be calculated on the total number of employees of the company or only on that for that state. अश्वनी जी, मैं दोबारा कह रहा हूँ ये वाली बात कि अगर आपने सेंट्रलाइज, अगर हम लोग अपनी पीएफ की कंप्लायंस मेंटेन कर रहे हैं, ओके, कुछ इंडस्ट्रीज हैं जिनके एक जगह पर 50 एम्प्लॉइज हैं, ओके, ठीक है, और उनके अलग अलग ब्रांचेस या अलग अलग लोकेशन पर ऑफिसेज हैं जहाँ पर 2 आदमी भी हो सकते हैं, जहाँ 10 आदमी भी हो सकते हैं, बट उनके यहाँ एक पॉलिसी है कि वो सभी एम्प्लॉइज को अपना पीएफ डिडक्शन कराएंगे, राइट, एक एक नेचर इंडस्ट्री का ये हो गया, राइट right? एक एम्प्लॉय का ये कहना होगा, एक एम्प्लॉय कहता है कि जहां जहां जिस स्टेट में मैं ऑफिस खोलूंगा, ओपन करूंगा, राइट right? या जहां मेरी ब्रांच ओपन होगी तो मैं उस स्टेट के अकॉर्डिंग चलूंगा, राइट right? पहले पीएफ में एक प्रोविजन था कि अगर आप जाते हैं, ऑप्ट करते हैं और लेस देन 20 एम्प्लॉयज आपके हैं तो आपको सपोर्ट आपको वहां का ऑब्टेन करना पड़ेगा, राइट right? लेटर ऑन फिर पीएफ ने उस चीज को अमेंड करके कहा कि भाई आप अपनी, अगर आप नहीं लेना चाहते अलग अलग स्टेट में तो आप सेंट्रलाइज एक जगह पर कंप्लायंस कीजिए। तो वी हैव बोथ चॉइसेस, राइट, एम्प्लॉयर यहाँ पर वो स्टेट वाइज भी ले सकता है और सेंट्रलाइज भी कर सकता है, कंडीशंस आर सेम। नहीं, मेरा क्वेश्चन सिंपल था कि जो 100 एम्प्लॉयज की जो उन्होंने गवर्नमेंट ने सेट किया टारगेट, वो ऑल इंडिया बेसिस के एम्प्लॉइज होंगे या स्टेट बेसिस? ऑल इंडिया बेसिस पे, अगर आप सेंट्रलाइज कर रहे हैं तो। ओके, ठीक है, राइट, सो वी मूव टू द नेक्स्ट। या द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, आशीष जी, इफ वी पे द एम्प्लॉइज फॉर द सैलरी फॉर द मंथ ऑफ सपोज मार्च, एवरीबॉडी हैज आई थिंक सो पेड फॉर इट, राइट, इफ वी पे द सैलरीज ऑफ द ऑल एम्प्लॉइज फॉर द मंथ ऑफ अप्रैल, राइट, and the lockdown is for throughout April, can this payment be adjusted against their leaves which are due pending to out of the 27 days or 22 days as per the applicability? Sir, no, not at all. Sir, ऐसी emergency situations में जहाँ पर work नहीं हो रहा, आप देखें, आप समझें act क्या बोलता है। Act बोलता है कि अगर आपने काम किया इतना दिन, right? प्रैक्टिस किया, 20 डे काम किया, तो आपको एक लीव मिलेगा। जहां जिस सिचुएशन में काम ही नहीं हो रहा है, राइट, वहां क्लॉजेस इमरजेंसी के ऊपर हमारे फॉल कर रहे हैं, वी फॉल अंडर द इमरजेंसी प्रोविजंस, राइट, सो व्हिच इज डिफाइंड इन डिफरेंट प्रोविजंस, लाइक जो डिजीजेस के एक्ट हैं, जो हमारे डीएम के एक्ट हैं, डिजास्टर मैनेजमेंट का एक्ट हमारे ऊपर एप्लीकेबल हो रहा है, क्योंकि हमारे पास सिचुएशन है, वहाँ पर हम काम करना चाहते हैं लेकिन हम काम नहीं कर पा रहे ड्यू टू सर्टेन रीजंस, नेचुरल क्लाइमेटिक के अकॉर्डिंग, राइट, तो उस सेंस में वो चीज वहाँ एप्लीकेबल नहीं होगी। Okay. हम उनके लीव्स को एडजस्ट नहीं कर पाएंगे on that situations. उस वक्त पर जहाँ पे हम स्टेट वाइज, जैसे यूपी की बात करूँ मैं, आपसे एक अटेंडेंस रजिस्टर बनाते हैं, दैट इज रजिस्टर फॉर्म नंबर 12, राइट, विच इज स्टेट टू स्टेट डिफर, तो वहां पर भी जब हम पेमेंट करेंगे और कल के डेट में जब हम ऑफिस खोलेंगे तो वहां पर भी ये चीज लिखेंगे, क्लोज ड्यू टू नेचुरल क्लाइमेटी और ड्यू टू दिस फंक्शन, इस महीने ये चीज बंद रही हमारी ड्यू टू दिस, बट वी हैव पेड। Okay. तो जो हमारे चार्टेड अकाउंटेंट साहब हैं वो वहां पर जब हम सैलरीज पे करेंगे तो वो वहां पर मेंशन करेंगे कि इस मंथ में
ये रीजन था, लेकिन हमने इस रीजन की वजह से ये चीज हमने वहां पे की, डिस्पर्समेंट किया सैलरीज। थैंक यू सर, थैंक यू। मिस्टर कल्पा। मिस कल्पा, या आई हैव वन क्वेश्चन। यस कल्पा, गुड मॉर्निंग। अच्छा, गुड मॉर्निंग सर। ऐसा है कि वी हैव अ 50 एम्प्लॉय, वी आर डिस्ट्रीब्यूटिंग कंपनी एंड वी हैव अ 50 एम्प्लॉय ओनली। ओके, सो इन दैट केस जो पेमेंट है वो फुल करना होता है या व्हाट इज द एक्ट ऑल, लाइक के जैसे आपने बताया कि 50% या 75%, सो इट्स डिपेंड्स कंपनी और कैसा रहेगा। कल्पना जी, आई थिंक मैं समझ पा रहा हूँ कि आपका जो क्वेश्चन है कि वो वहाँ पर हम पेमेंट सारे एम्प्लॉयज जो हैं, जिसमें हमारे हायर सैलरीज के एम्प्लॉयज भी आते हैं और लोअर सैलरी के एम्प्लॉयज भी आते हैं, राइट। सबसे पहले हमारे उसमें हम एक पॉलिसी ये डिजाइन कर सकते हैं, राइट, जो एक प्रैक्टिस पॉलिसी है वो किसी भी एक्ट में मेंशन नहीं है। आईटी एक्ट में सिर्फ अप टू 50% तक का हमको देने का एक प्रोविजन है, राइट। अब उसको हम अकॉर्डिंग टू इंडस्ट्रियल प्रैक्टिस और अकॉर्डिंग टू एस्टेब्लिशमेंट और अकॉर्डिंग टू सिचुएशन टू सिचुएशन करेंगे। जो भी फंड्स हमारे पास अवेलेबल है हम पहले उसको देखेंगे और अकॉर्डिंग टू दैट जो लोग सबसे पहले निचले स्तर पर आते हैं, सी ग्रेड में आते हैं, ठीक है, जिसको हम जिसके लिए गवर्नमेंट हर आफ्टर 6 मंथ एक रिविजन करता है मिनिमम वेजेस में, स्टेट टू स्टेट, राइट। टाइम में भी डिफरेंट, राइट। दैट इज उनके यहाँ कैटेगरीज अलग हैं। 3 मेन कैटेगरीज आर देयर, राइट। दैट कैटेगरीज आर अनस्किल्ड, सेमी स्किल्ड एंड स्किल्ड, राइट। इन सम स्टेट वो ग्रेजुएट लोगों को भी करती है, लाइक दिल्ली, वहाँ ग्रेजुएट लोगों को भी करती है, वहाँ क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग है। मैंने कहा दोबारा से, वो स्टेट टू स्टेट डिफर करती है। जहाँ स्टेट टू स्टेट डिफर करती है और जिस पे वेजेस तक वो डिफर करती है, वहां तक तो हम को सैलरीज अपने अकॉर्डिंग और उस चीज के अकॉर्डिंग हमको पे करनी ही करनी है, राइट। रेस्ट जो एम्प्लॉय प्लस उसके बाद आते हैं, राइट। फॉर एग्जांपल जैसे यूपी में और दिल्ली में वेजेस का बड़ा फर्क है, और हम एनसीआर करते हैं, गुड़गांव में बड़ा फर्क है, राइट। हम एक हायर सैलरी उठा लेती हैं, जहां पर दिल्ली का एक हायर सैलरी उठा लेते हैं, दैट इज अराउंड जो अब तक है वो 18,000 एंड 19,000 अराउंड है, राइट। तो हाई एंड पिंक सैलरी हो गई वहां पर 19,000, उसके प्लस जो है उसके साथ हम एक एम्प्लॉयड एग्रीमेंट कर सकते हैं, जिसको एम्प्लॉय को बुला सकते हैं और उसका एक इंफॉर्मेशन की सर वी आर गिविंग यू दैट परसेंटेज ऑफ अमाउंट, राइट। और उसका एक पूरा एक मैं क्या बोलूं, उसका एक पूरा प्लान डिजाइन करके, राइट, वो हम अपनी कंसर्न अथॉरिटीज, स्टेट अथॉरिटीज को अप्रूवल के लिए भेज सकते हैं। उसमें अगर अथॉरिटी कुछ चेंजेस करने के लिए बोलती है आपके रीजंस को वैलिड मानते हुए, तो वो थोड़ा बहुत परसेंटेज में अप एंड डाउन कर सकती है। तो मुझे इसके लिए भी परमिशन लेना, आपको इन्फॉर्मेशन देना होगा, परमिशन भी लेना होगा। ओके, मिस्टर मेहबूब अग्रवाल, आपका म्यूट अनम्यूट हो रखा है, डू यू वांट टू आस्क अ क्वेश्चन? Okay. I have one question again. Yes, Kalpaji. Yeah. So another thing, मेरे वहाँ पे we have a like recruit जो on role पे नहीं है, जो stipend पे लोग हैं. Right. Hello. Ma'am, ये सारे laws applicable हैं only for your employees who are on your roles. Stipend will not come under those things. Okay. Exactly, okay. Ashwani ji. So this year, Ashish ji, we move to the next question which we have. This year, most of the employers may not be in a position to pay a bonus or increment to the workers. Kindly advise the liabilities of the employers on the same. Sir, bonus, hum kis प्रकार का बोनस की हम बात करें, विच टाइप ऑफ बोनस वी आर टॉकिंग, राइट? द एनुअल बोनस, वी आर टॉकिंग एनुअल बोनस, राइट? तो एनुअल बोनस द प्रोविजन इज सेड दैट कि इफ एनी कंपनी इज अ न्यू कमर कंपनी, राइट, अगर उसकी बैलेंस शीट, अगर उसके फाइनेंशियल्स अब लगातार 5 years तक लॉसेस में है, राइट, तो देयर इज अ एग्जेम्पशन बाय द एक्ट कि उनको बोनस इज एनुअली नहीं देना है तब तक, राइट।
एंड फॉर द दैट पर्टिकुलर इंडस्ट्री फ्रॉम नेक्स्ट सिक्स जो स्टार्टिंग होगा जो सिक्स ईयर होगा हमारा सिक्स्थ ईयर होगा हमारा वहां से हमें मिनिमम 8.33% का अगर फिर भी लॉसेस में रहती है तो 8.33% का हमको एनुअल बोनस देना है दैट इज मैंडेटरी So that is mandatory. That does not will not you. We cannot evade that in this during this thing. Also. Up to the fifth year. For example, किसी industry को कोई industry अपने start करता है, first year loss में है, second year loss में और third year से उसका profit आता है, right? Mm-hmm. Then the act is applicable from the third year. Okay. Right. Okay. Sir, there has been a news in the government has allowed workers to. Put in up to 72 hours per week of work with the right. calculation of extra time only on the regular salary basis. Right. Please advise if there's any notification in this regard, whether this 72 Sir, no, hour week has been allowed no, or not. No. Ashwani ji, there is no any kind of notification right from the state because this is again and again is false by the state provision rules. Like if I'm talking about the UP, right? So recently, last 2018 mein jo overtime ke liye amendment hua tha, right? Last that quarter wise, jo section 64 mein likha hai, 50 ghante the, 50 hours the, jo aapko 3 months ke liye quarterly aap le sakte hain from any employee. Now that is amended to 100 hours abhi recently. राइट नाउ जो न्यूजेस चल रही हैं जो न्यूजेस में आ रहा है किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्योंकि फैक्ट्री एक्ट और एस्टेब्लिशमेंट एक्ट किसी सेंट्रल बॉडीज में नहीं आते राइट और जो स्टेट टू स्टेट डिफर करते हैं मे बी कर्नाटका में अलग होगा मे बी महाराष्ट्र में अलग होगा राइट बट अभी कुछ भी इस तरीके का नहीं आया है कुछ भी इस तरीके की नोटिफिकेशंस नहीं आई हैं कुछ भी डायरेक्शंस ऑर्डर इनफैक्ट नहीं आए हैं जहां पर ये चीज बताई गई है कि भाई अब घंटे इस तरीके से हो जाएंगे जो न्यूज में दिखा रहे हैं सो सर एज पर द करंट एप्लीकेबिलिटी व्हाट आर द नंबर ऑफ एक्स्ट्रा आवर्स यू कैन एन एम्प्लॉयर कैन पुट इन यूपी और हरियाणा और दिल्ली इन व्हिच एवर स्टेट यू हैव द नॉलेज ऑफ राइट सर राइट नाउ आई हैव ओनली नॉलेज For the UP, okay. rest मैं आपको provide कर दूंगा जब आप मुझसे मांगोगे. Yes. I have given the statewide. I have given to you. Right, जो अभी UP में है is 100 quarterly. 100 hours quarterly. Quarterly. Okay. Legally. Yeah, legally. Ashwini ji. Yeah, yes, Ashok ji. हाँ. मुझे ही आशीष जी ने अभी बोला है कि ही इज जस्ट मेंशन शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट की भी बात की है और इंडस्ट्रियल एक्ट की भी बात की है तो किसी आदमी का अगर वो शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट में रजिस्टर्ड है एंड ही इज लेट्स से ही हैज अबाउट 50 पीपल एंड ही इज मार्केटिंग और अपना डिस्ट्रीब्यूशन कर रहा है तो उसका अभी के सिनेरियो में क्या पोजिशन है Is there a difference between the treatment to shop and establishment and apna jo industries? Ashok ji, thoda si aapki baat main samajhne mein asamarth hoon. Aap mujhe thoda sa explain kijiye is baat ki. Kaise aap samajhna cha rahe hain isko? Kis prakar se? Meri ek industry hai jo hum marketing karte hain. We are distributors. Right. Theek hai? And we are employing about 50 people. Right. हम सिर्फ शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट में वो है रजिस्टर्ड राइट तो अब इस सिचुएशन में हमारे पे क्या प्रोविजंस लगती हैं मुझे पीएफ का मिलेगा कि नहीं मिलेगा मेरे पे इज इट फॉर इंडस्ट्रियल यूनिट्स और मतलब शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट इस तरह के बिजनेसेस पे भी हम सर थोड़ा इसको इस तरीके से समझते हैं सर देयर इज टू सेक्टर्स वन इज मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर देयर इज अनदर वन इज नॉन मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स राइट सो जो नॉन मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स होते हैं दे हैव टू रजिस्टर अंडर द स्टेट टू स्टेट शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट एक्ट शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट कमर्शियल एक्ट राइट Okay, and the manufacturing sector that is has to take permission, take license under the Factories Act. Okay, and same I am again saying the ESI and PF, the liability of both act and the applicability of the both act is same for the manufacturing sector as well as for the
नॉन मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स। सो जो आपका क्वेश्चन है सर वो सेम वही हो रहा है जो मैंने सर पहले आपको बोला था, राइट, पहले मैंने एक्सप्लेन कर चुका हूँ इस बात को कि अगर नॉन मैन्युफैक्चरिंग स्टेट है जहाँ पर एस्टेब्लिशमेंट में भी है वो कमर्शियल शॉप में रजिस्ट्रेशन है उनका, उनका अगर आपने पीएफ में रजिस्ट्रेशन अलग लिया हुआ है देन एप्लीकेबिलिटी और द जो बेनिफिट हमको गवर्नमेंट दे रही है दैट द रूल इज सेम फॉर बोथ द सेक्टर्स। ठीक बात। अच्छा, इसकी सैलरी पेमेंट का जो 50% आपने इंडस्ट्रियल इसमें डाला है, आपने बताया है कि 50% तक इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट में कर सकते हैं उसमें प्रोविजन में, तो इसका भी मैं ले सकता हूँ, कैन आई टेक यूज ऑफ दिस प्रोविजन ऑफ सॉफ्टवेयर एस्टेब्लिशमेंट की 50% ही दूंगा? इंडस्ट्रियल ले ऑफ इज ओनली मेंशन इन फैक्ट्री एक्ट फॉर द मैन्युफैक्चरिंग, राइट, इन यूनिट्स, ओके, बट फॉर द नॉन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट इन दोनों को आप 50% कहां पर मेंशन है, 50% इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट में मेंशन है विच इज एप्लीकेबल इक्वली ऑन द मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर और नॉन मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स। ओके अशोक जी, ठीक है, ओके, थैंक यू। आशीष जी, एक क्वेश्चन था सर, ड्यू टू द कैश फ्लो से इफ वी इंटेंड टू पे से फॉर एग्जांपल 100% ऑफ द सैलरी टू अवर एम्प्लॉइज ड्यूरिंग द लॉकडाउन, मे बी अप्रैल, मे बी मई और पोस्ट लॉकडाउन ऑल्सो देर विल बी फाइनेंशियल इश्यूज, राइट, ओके, सो कैन वी पे 50% डाउन पेमेंट फॉर दैट मंथ एंड बैलेंस 50% इज पेड इन इंस्टॉलमेंट्स ऑफ से नेक्स्ट 2 months और 3 months कैश फ्लो को मैनेज करने के लिए? राजीव जी, द क्वेश्चन इज वैलिड एंड आई एम सेइंग दिस इज अगेन द मैटर ऑफ प्रैक्टिसिंग, राइट, प्रैक्टिसिंग पॉलिसीज, नथिंग इज मेंशनिंग इन एनी एक्ट। अगर आपका सिचुएशन कुछ ऐसा है और यू हैव सम वैलिड रीजंस, देन इन द सेम कंडीशन आपको एक प्रपोजल प्रिपेयर करना है अकॉर्डिंग टू योर सैलरी स्टेजेस जो आप अपने एम्प्लॉयज को देते हैं एंड द कंसर्न अथॉरिटी मे बी द लेबर ऑफिस, राइट, यू हैव टू इन्फॉर्म टू देम एंड गेट अप्रूवल फ्रॉम द अथॉरिटीज फॉर दैट द सेम। अगर अगेन वो इसको कुछ जी जी अप्रूवल तो ये लोग देते नहीं है ना सर, अपन अब सबमिट कर दे वे प्रपोजल वेदर दे डू नॉट अप्रूव, बिकॉज़ इफ आई टेक द सिग्नेचर, इफ आई टेक द सिग्नेचर ऑफ ऑल द एम्प्लॉइज दे हैव एग्रीड विद आवर प्रपोजल देन डज इट मैटर, राइट, सर आपका रिस्पांस नहीं मिला। आशीष जी आपका आवाज डिस्कनेक्ट हो गया शायद। राजीव जी अभी आवाज आ रही है? अश्विनी जी, हाँ जी अब आ रही है जी, थी प्लीज। हाँ, मेरा इस पर एक्सप्लेनेशन ये है कि दिस इज द प्रैक्टिसिंग मैटर एंड बोथ कंडीशन अगर कुछ ऐसा होता है तो आपको एक्ट करना है, राइट, आपको एक्ट में लिखा हुआ आपको एक्ट करना है, आपको उनको इन्फॉर्म करना है, रेस्ट अगर आप एग्री और आपके एम्प्लॉयर के साथ एग्रीड हैं उस कंडीशन में, राइट, ऑटोमेटिकली देर इज नो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट। अगर इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट नहीं होगा, मैं दोनों तरीके से लेते हैं, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट नहीं होगा वो अथॉरिटी पास नहीं पहुंचेगा, और अथॉरिटी के पास अगर पहुंचता है इन केस, राइट, कोई एम्प्लॉय आपको वहां पहुंचता है और इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट रेज होता है, देन इन दिस कंडीशन यू ऑलरेडी इन्फॉर्म टू द अथॉरिटीज फॉर दैट, तो एक्ट करना जरूरी है, यहाँ पर एक्ट के अप्रूवल का वेट करना जरूरी नहीं है। ओके सर, क्लियर। आई रिक्वेस्ट ऑल एवरीवन टू स्विच ऑफ देयर वीडियोस बिकॉज द बैंडविड्थ इज श्रिंकिंग बिकॉज ऑफ द वीडियोस। थैंक यू। Anybody else wants to ask a question? अश्विनी जी, एक इसी का एक कंटिन्यूशन में क्वेश्चन है मेरा। हाँ जी सर। अगर अगर हमारे हाईली जो सैलरीड पर्सन है इफ दे एग्री टू फोरगो सम ऑफ देयर सैलरी तो और एक हम उसका मेमोरेंडम बना के उसको फाइल करें लेबर ऑफिस में, सेम थिंग सर? एज पर माई नॉलेज, आशीष जी यहाँ पे हैं, बट एक एज पर माई नॉलेज दी ऑल दीज एक्ट ओनली अप्लाई टू द वर्कमैन अंडर द वर्कमैन एक्ट, एम आई राइट आशीष जी? एग्जैक्टली अश्विनी जी, इफ यू हैव अ जनरल मैनेजर, इफ यू हैव अ डायरेक्टर, इफ यू हैव अ सीनियर मैनेजर्स, दीज प्रोविजंस डू नॉट अप्लाई टू देम, दे आर नॉट वर्कमैन। अच्छा, दे आर सो यू कैन पे देम 50%, 20%, 100% वर्कमैन।
इसका मतलब तो मैं आर्बिट्रेरली भी कम दे सकता हूँ क्योंकि वो वर्कमैन तो है नहीं, व्हाई शुड आई इवन सीक देयर कंसेंट? आशीष जी क्या कहते हैं? यस एज पर योर कॉन्ट्रैक्ट सर, एज पर योर कॉन्ट्रैक्ट विद देम। अच्छा नहीं, कॉन्ट्रैक्ट में तो फुल सैलरी देने का लिखा हुआ है, अश्विनी जी ये थोड़ी लिखा हुआ है। दैट इज दैट आर डायरेक्शन ऑर्डर्स राइट, कॉन्ट्रैक्ट की बात हो रही है जो आपका एक कॉन्ट्रैक्ट है विद योर पर्टिकुलर एम्प्लॉइज उनके साथ, दे हैव एग्रीड और नॉट। अगर एग्रीड होता है तो अदरवाइज यू हैव अ फुल्ली राइट एट दैट मोमेंट, जो भी आपके सर्कमस्टेंसेस हैं, जो भी फंड, जो भी सब चीजें हैं उसके अकॉर्डिंग आप उसको करते हैं राइट, बट स्टिल उसमें आपका प्रपोजल होना चाहिए। वो प्रपोजल वो जिस हिसाब से जिस भी तरीके से जिस भी ऑप्शंस को लेकर आप कर रहे हैं वो अथॉरिटीज को आना चाहिए, वो पहुंचना चाहिए को आपने किया है परमिशंस हैं उस चीजों की। अच्छा इसकी भी इंफॉर्मेशन अथॉरिटी को देनी पड़ेगी कि वैसे तो उनका नहीं, उनका आप बता रहे हैं ना कि वो तो दे आर जो वो तो सिर्फ वर्कमैन को करते हैं, इसका मतलब मेरे को जो वो इस तरह के लोग हैं जो एग्जीक्यूटिव्स हैं उनकी भी इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी लेबर ऑफिस। वर्कमैन की डेफिनेशन में सर वो नहीं आते हैं अकॉर्डिंग टू द फैक्ट्री एक्ट ओके, बट अगर वो वर्कमैन की डेफिनेशन में नहीं आते तो वो एम्प्लॉय के डेफिनेशन में आते हैं राइट, तो एम्प्लॉय की डेफिनेशन एप्लीकेबल होती है एस्टेब्लिशमेंट में, और वर्कमैन की डेफिनेशन एप्लीकेबल होती है मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स के अकॉर्डिंग राइट, ठीक है, बट ही इज योर एम्प्लॉय। गॉट इट। आशीष जी एक बात इसके मैं और क्लेरिफाई करना चाहता हूँ कि जो मैंने अपना अपॉइंटमेंट लेटर दिया है इज इट जो है इज इट अ कॉन्ट्रैक्ट? दिस इज अ कॉन्ट्रैक्ट सर, दैट इज अ कॉन्ट्रैक्ट, दैट इज अच्छा एग्रीमेंट साइन बाय बोथ बिकम्स अ लीगल कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है लीगल कॉन्ट्रैक्ट दिस इज व्हिच इज साइंड बाय बोथ द पार्टीज by the employer and this is a contract between by the employee and the employer right, this is a confirmation right of the employment। Ashish ji ek baat isme main aur bata dun jo kuch hum agreements ke points likhte hain jo hamari company ke hote hain say about 30 points hote hain, agar in points ke alawa bhi koi dispute aa jaye to uska jo country ka code hai model code wo operate karta hai। Something that is not clear in the contract, तो उसके लिए कोई हमारा model code of India भी है employer employee का? Sir, this is one if we are talking about the provisions, there is one act that is model standing order, right? That is falls under it. अगर हमारे पास एक option होता है sir, right? Ashok ji, that is क्या option होता है? कहीं दिस इज अगेन वरी स्टेट टू स्टेट कहां पर हमारा स्टैंडिंग ऑर्डर एप्लीकेबिलिटी होगी 20 एम्प्लॉइज पर 10 एम्प्लॉइज पर 50 एम्प्लॉइज पर राइट, सो अगेन व्हाट इज स्टैंडिंग ऑर्डर वहां पर? भाई एक बार एक एम्प्लॉय ने कहा कि गवर्नमेंट को गया एग्जांपल के तौर पे अशोक जी कि सर आपने सारे लेबर लॉ बनाया, हाँ लेबर लॉ बनाया आपने और सारे राइट तो अपने एम्प्लॉय को दे दिए राइट, मेरे पास तो कोई राइट ही नहीं है, तो गवर्नमेंट ने कहा कि भाई हम आपको भी राइट देते हैं, आप स्टैंडिंग ऑर्डर में आपके रूल एंड रेगुलेशंस बनाइए जो पर्टिकुलरली आपके ऊपर फॉल करेंगे और उनके एम्प्लॉय के ऊपर फॉल करेंगे, वो किसी और दूसरी इंडस्ट्री पे फॉल नहीं करेंगे। बाकी जो एक्ट्स हैं दैट इज जनरल एक्ट्स, वो चाहे ना चाहे वो सारे के सारे फॉल करेंगे सभी पर ओके, जिनमें ट्रायल्स चलेंगे, जिनमें डिस्प्यूट्स होंगे, जिसमें वेजेस डिस्पर्समेंट होंगे, तो स्टैंडिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग बहुत सारी चीजें हैं जहां पर हम अमेंड कर सकते हैं, जहां पर हम डेफिनेशन लिख सकते हैं, डेफिनेशन की कैटेगरी में लोगों को लेकर आ सकते हैं राइट। तो स्टैंडिंग ऑर्डर गवर्नमेंट ने कोई मॉडल स्टैंडिंग ऑर्डर बना रखे है कि नहीं बना रखे? बनाया हुआ हमारे ऊपर भी करेगा, मतलब दैट इज द बिगर अम्ब्रेला। हां मॉडल मॉडल व्हाट डू यू मीन बाय मॉडल? मॉडल इज दैट कि ये एक रेडीली अवेलेबल है राइट, एक मॉडल बनाया हुआ है राइट, उसको आप अपने अकॉर्डिंग अमेंड भी कर सकते हैं, भी कर सकते हैं। गॉट इट राइट ओके, थैंक यू सर। देयर इज अ क्वेश्चन फ्रॉम गौरव ठक्कर, he wants to sir. know the procedure to take permission to start the factory. Sir, main start which the factory jahan state government
हाँ, स्टेट टू स्टेट डिफर करेगा, एरिया टू एरिया डिफर करेगा. लाइक अभी कुछ एसेंशियल सर्विसेज को अभी गवर्नमेंट ने बोला आप ओपन कर सकते हैं इन दिस सिचुएशंस. देन अगेन देयर इज सम हॉट सिटीज लाइक आगरा, गौतम बुद्ध नगर, नोएडा, गाजियाबाद, राइट. यहाँ पर अभी सिचुएशंस थोड़ी सी फेवरेबल नहीं है, तो वहाँ गवर्नमेंट ने फिर एक स्ट्रिक्ट किया कि भाई आप कंप्लीटली सील डाउन करेंगे इसको, यहाँ पर कुछ भी काम नहीं होगा, राइट. तो दिस इज अगेन, this goes again to the DM Act, right? Again ED Act, right? वहाँ पर government को powers हैं इस situation में किसी भी तरीके के rules को applicable बनाने के और उसको applicable करवाने के. Okay. Right, sir? Ashish ji, if you could throw some light on the rules applicable as on date to restart the industries with the conditions that the government has imposed. In a general fashion for general industries and for maybe specifically for UP. Sir, all the state and, again this is state to state. Sorry to interrupt you. And if when the factories are open as per the orders available as on date, whenever the factories are open, what are the responsibilities of the employers and the liabilities on the employers as on date under because of the stringent conditions? Ashwini sir, usme same condition ye hai ki that is again state to state. Agar koi state bolta hai ki bhai we are allowing you, right, कि आप कर सकते हैं, और जो कंडीशंस कोविड 19 के अभी स्टेट टू स्टेट अभी जो दी गई हैं कि वहाँ की कंडीशंस हैं, उन कंडीशंस के साथ अपने फैक्ट्रीज को आप ओपन कर सकते हैं. अगर स्टेट अलाउ करता है तो अगेन सिचुएशन इज सेम लाइक इन बी लाइक यहाँ डर है कि आपको यहाँ पर एक ऑनलाइन आपको फॉर्म्स भरने हैं, आपको ये बताना है जनरल इंडस्ट्री में. एसेंशियल इंडस्ट्रीज छोड़ने के बाद जो 20 अप्रैल से जो गवर्नमेंट बोला है कि आप स्टार्ट कर सकते हैं, राइट. स्टार्ट करने के बाद उसकी जो कोविड-19 के जो इंस्ट्रक्शंस हैं, डायरेक्शंस, ऑर्डर्स हैं, उनके अकॉर्डिंग उनको मेंटेन करते हुए आप अपनी फैक्ट्री ओपन कर सकते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल. अगेन सेकेंड द लायबिलिटीज, राइट. वी आर डिस्कसिंग जब तक हम ओपन कर रहे हैं, तो फ्रॉम दैट डे द लायबिलिटीज, ऑल द लायबिलिटीज विच इज फॉल्स अंडर द लेबर लॉज, वेदर इट इज डिस्बर्समेंट ऑफ सैलरी, राइट, फुल, तो वहां से वो, और वेदर इट इज हायर पॉलिसी, वेदर इज अ टर्मिनेशन पॉलिसी, राइट, विच आर सेम विच जो हमारे एक जनरल कंडीशन में होती है. सो दे विल बी एप्लीकेबल टू द इंडस्ट्री, राइट, दिस इज एप्लीकेबल टू द इंडस्ट्रीज. Most, आप अगर मैं इसमें एक चीज और एड करूंगा, मोस्ट ऑफ द इंडस्ट्रीज लाइक एक सेक्टर है दैट इज कॉल्ड आईटी सेक्टर, राइट. तो आईटी सेक्टर्स के ऑलरेडी गवर्नमेंट को डायरेक्शंस थे कि आप उनसे वर्क फ्रॉम होम करा सकते हैं, राइट. तो उस पर्टिकुलर सेक्टर के लिए मोस्टली कंपनीज, उनका आना जाना नहीं है, ठीक है, लेकिन दे आर स्टिल गिविंग वर्क टू देम एंड टेकिंग वर्क, राइट, फ्रॉम होम ओनली. तो उनकी जो सैलरीज है, उनकी सब चीजें हैं, उनकी सब चीजें जो रूल्स हैं वो सेम एप्लीकेबल चल रहे हैं उस डेट से. वो एस्टेब्लिशमेंट उनको हायर भी कर सकती है उस पीरियड में, वो एस्टेब्लिशमेंट उस पीरियड में उनको किसी मिसकंडक्ट के लिए और किसी रूल को ऑबे ना करने के लिए जो स्टैंडिंग ऑर्डर में दिया गया उसको फायर भी कर सकती है. ओके, सो वन मोर क्वेश्चन मिस्टर अमित पारेख हैज टू वांटेड टू आस्क यू, ही इज सेइंग इज दैट दी we have been reading in the reports that once you open your factory, insurance policy for all workers is mandatory. So for workers who are covered under the ASI, that is not a problem. But people who in the factory or in the offices who are not covered under the ASI, is it mandatory to take an insurance policy for their health, for medical policy for their health? सर यस, इन कंडीशन ऑफ दिस सिचुएशंस, क्योंकि गवर्नमेंट ने, अगेन कहूंगा, वो ईडी एक्ट के अकॉर्डिंग पावर्स हैं एनफोर्स कराने के लिए प्राइवेट सेक्टर एज वेल पब्लिक सेक्टर. जो लोग ऑलरेडी दैट पीपल्स ऑलरेडी फॉल्स अंडर द ईएसआई, नॉट एप्लीकेबल, राइट.
because they already in some medical insurance policies from which is runs by the central government uski scheme mein aate hain right jo log unki scheme mein nahi aate hain unke liye sir ye mandatory hai according to the directions order of the central government under COVID-19 anybody else who wants to ask a question yes sir mere question tha continuation means we are falling in that shop and establishment act to mujhe jo salary डिडक्शन है और उसके लिए परमिशन के लिए क्या करना पड़ेगा और कहाँ पे फॉर एग्जांपल अगर मेरा मैन्युफैक्चरिंग होता है तो मुझे लेबर ऑफिस से या वहां से परमिशन लेनी पड़ती तो इसके लिए मुझे कहाँ से परमिशन लेनी पड़ेगी थोड़ा गाइड करेंगे कल्पा जी अगर हमारा इंडस्ट्री मैन्युफैक्चरिंग है और जहाँ पे हम फैक्ट्री की बात कर रहे हैं तो उसके लिए एक कंसर्न अथॉरिटी है वो हर स्टेट में होती है उसको हम बोलते हैं फैक्ट्रीज एक्ट ऑफिस राइट वहाँ पर एक पर्सन होते हैं उस पर्टिकुलर परमिशन को लेने के लिए एज वेल एज लेबर ऑफिस जो होता है उसकी एक सीसी हमारे लेबर ऑफिस के लिए भी जाती है लेबर ऑफिस बाकी चीजों के लिए जो हमारे एस्टेब्लिशमेंट्स हैं जो हमारे कॉमर्शियल इसमें आती हैं उनके लिए सिर्फ हम इंफॉर्मेशन हम लेबर ऑफिस को देंगे जो उस चीज को गवर्न करेंगे अकॉर्डिंग टू द ज्यूरिडिक्शन एरिया कल्पा जी आपकी वॉइस क्लियर नहीं आ रही है कल्पा जी इट ही इज एक्सप्लेन्ड दैट द शॉप्स एंड एस्टेब्लिशमेंट्स विल कम अंडर द लेबर ऑफिस ऑल एस्टेब्लिशमेंट्स अंडर द इंडस्ट्रियल ऑल इंडस्ट्रियल एस्टेब्लिशमेंट्स विल कम अंडर द फैक्ट्रीज एक्ट ऑफिस एंड ऑल अदर establishments whether it is commercial or it is service sector they will come under the labor office ashwini ji main ek thoda sa isme amend karna chahunga labor office is labor office is for both the condition right both the condition factory is factory act is especially for the manufacturing units okay okay sir there are any other questions please yeah ashwini ji mera ek question hai कि अभी जब फैक्ट्री हम खोल रहे हैं तो अबाउट 50% ऑफ द लेबरर्स आर नॉट टर्निंग अप तो उस केस में अब मेरे पास वो उनको कैसे डील करूं या और रखूं तो और लाइबिलिटी बढ़ती है वी डोंट वांट इस तरह की लाइबिलिटी नहीं चाहते ठीक है कॉन्ट्रेक्चुअल भी लेबर नहीं आ रही तो उस केस में हाउ कैन वी डील विद दिस सिचुएशन कि जहां पे लेबर आ ही नहीं रही अब मैंने काम तो शुरू करना है लेबर नहीं आ रही प्रोसीजर तो मैं करूंगा लेकिन व्हाट डू यू सजेस्ट क्या करें अशोक सर मैं आपसे सिर्फ एक ही बात बोलना चाहूंगा अगर आपने ऑपरेशन स्टार्ट कर दिए हैं या करना चाह रहे हैं उस कंडीशन में जो पहले नंबर पर आता है वो आता है आपका एम्प्लॉय जो आपका परमानेंट एम्प्लॉय है राइट उसके लिए अगर वो नहीं आ रहा है तो सर्टेन लॉज आर देयर वहां पर एक आप उनको एक नोट आप उनको मेल कर सकते हैं अभी राइट नाउ आप उनको लेटर पोस्ट कर सकते हैं ठीक है कि भाई आप सिचुएशंस में नहीं आ रहे हैं इस तरीके से उनको इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं और आपके वार्निंग देने पर आपके बुलाने पर अगर वो नहीं आता है तो उस वक्त पर आपके पास एक पावर है टू टर्मिनेट दैट एम्प्लॉई रेस्ट मैं कॉन्ट्रैक्ट लेबर पे आ रहा हूँ कॉन्ट्रैक्ट लेबर इज नॉट द रिस्पॉन्सिबिलिटी पार्ट ऑफ योर वो हमेशा रिस्पॉन्सिबिलिटी पार्ट रहता है वेंडर का जो आप उसका इमीडिएट एम्प्लॉयर है जो भी एक्स वाई जेड वेंडर है आप उसको बोलिए कि मुझे आपको जरूरत अगर नहीं आ रहा है तो आप जस्ट आपके पास एक राइट है उस कॉन्ट्रैक्ट को ड्यू टू दिस मिसकंडक्ट कि भाई अब वो प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है एक रीजन है वैलिड रीजन उसके लिए भी आप एक रिटर्न उसको लिखिए और आप उसका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो टर्मिनेट कर सकते हैं ठीक है Okay, Ashish ji, there's a question from Mr. Nilesh. He's saying, my factory is outside the corporation limits. Can we start a factory and are the owners responsible if the workers catch virus as per the existing condition orders? अश्विनी सर उसमें सिर्फ एक ही बात बोलूंगा जो COVID-19 के सिचुएशंस हैं वो सारे इंडिया पे एप्लीकेबल रहेंगी जो भी सिचुएशंस हैं कॉर्पोरेशन से बाहर हैं जो ऐसे किसी जगह पर ऐसे किसी प्लेस पर हैं जहां पर ना तो फैक्ट्री एक्ट एप्लीकेबल हो रहा है ना ESI एप्लीकेबल हो रहा है ना PF एप्लीकेबल हो रहा है उस पर्टिकुलर प्लेस पे और ना ही
एस्टेब्लिशमेंट एप्लीकेबल हो रहा है. तो इन दैट कंडीशन वहां पर अगेन मैं एक चीज बोलूंगा कि वहां पर एप्लीकेबिलिटी स्टैंडिंग ऑर्डर की है, वो स्टैंडिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग आप वहां पर चलेंगे. साथ साथ में जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है वो कोविड 19 के थ्रू जो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट, उस स्टेट गवर्नमेंट जिस जहां पर भी वो प्लेस है राइट, उसके डायरेक्शंस को और उसके टर्म एंड कंडीशंस को जो कोविड 19 में है उनको आपको फॉलो करना होगा. Thank you, sir. Any other question, sir? One more question, Mr. Satish. He's written. He's saying during lockdown period, full wages is payable or only basic is payable? Basic is to be paid. I think so. We already answered the question that the basic salary, the salary as per the salary sheets, is the mandatory thing. Rest, if you are not paying anything in cash or in other ways of the reimbursements, that is not applicable. Am I right, Ashish ji? Basic plus BDA. That's the DA allowance, Darren's allowance as applicable to that state or to that region. Right. Ashish ji, could you mail us? Send me the mail. You can send it to me by mail or by in a PDF form. The notification for compulsory covering of all employees for medical. If that is available with you, so we yes, will circulate yes. it to all the members. Yes. Ashwini ji, I just share that mails to you, right? Yeah. Thank you. Okay. Anybody else who wants to ask a question, please, before we close the session? I have one question, sir. Yes, Rajiv ji. Ashish ji, we do painting works also at various project sites. Those paintings are done by labor contractors to whom we sublet the work on per square feet basis. Right. But as per the PF Act and as per the ESIC Act, we have to pay PF and ESIC, and those labor contractors are actually not that big that they are able to take care of that part of the responsibility. And nice. hence, what in a reverse mechanism we have to manage their attendance register and all the salary register and we pay it on our company's account to them. In the register, they because what happens is that, if I understand your question, it's really. That you have taken a contract from a party, from an ex corporation at a particular rate, and you have subcontracted that contract to another contractor. Am I right, sir? Only the labor part. Only the labor part. So yeah. That and in the existing setup, you are already paying their PF and ESI and depositing as per the laws of applicable to your unit. Am I right? Not unit, sir, because the government of India under you are paying the PF on their part, na? Yes. Okay. So they have become your subcontractors. Yeah, they are my subcontractors. But the problem here is the labor is never constant with one contractor. What happens is today an ex-labor is working with Rajiv Parekh and wife, and tomorrow after a month he goes to Ashwini ji. And Ashwini ji is also working with me. Okay. Rajiv ji, I understand your question. Basically, what happened? आपने जो contractor रखा हुआ है, right? हाँ जी. I'm directly say that is only for the name. Only for the name, right? You are just only for the name. You are using that contractor. Okay. Yeah. But if I'm again talking about vendor is not important, right? The person who is working is important, right? So Abir, right in current situations with you, the employee is registered with you, you're already paying their ESI and wages for some period of time, okay, right? So the employee counts your employee, not the contractor employee in that conditions, okay? So there is no any right of contractor officially legally, right, under the acts of labor laws, under the dispute act. If any dispute raises, you are the immediate employee and you are the principal employee.
ओके सर राजीव जी राइट इन अनदर कंडीशन वेयर द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ पी एफ एंड ई एस आई एंड एम्प्लॉयमेंट directly contract on contract basis right and who is take care about who is the responsibilities and compliance can take care by the vendor right Rajiv ji hello yeah I got it sir right so in that condition the employee contractor is a immediate employer and behind you are the principal employer but in your situation you are the immediate employer and you are the principal employer Got it. Okay, thank you. Okay, Rajiv ji, thank you. Thank you, Mathur sahab. Thank you, Ashish ji. Can I ask the last question, please? You can ask the question, sir. Yes. No problem. Ashish ji, मुझे भी एक question पूछना था. Okay, sir. Okay, one minute. Just let Ashok ji finish. Sir, Ashish ji. एक हम अभी बात कर रहे थे बेसिक सैलरी की तो अभी जो पीएफ वालों ने हमें एक प्रेशर दिया है कि आप जो आपकी बेसिक सैलरी है प्लस डियरनेस अलाउंस को लेके वो कहते हैं इसके ऊपर नहीं अगर आपने और भी कोई पर्क्स दिए हैं कोई भी चीजें दी हैं यू हैव टू ऐड ऑल ऑफ देम आपको सारी चीजें आपको ऐड करके उसके ऊपर पीएफ देना है इस तरह का कोई लॉ अभी आया है कभी अभी रिसेंटली या वो कहते हैं कि एक अभी कोई केस 2019 में हुआ है जो अभी हुआ है केस जिसके ऊपर अब आपको पीएफ सबके ऊपर देना पड़ेगा कहते हैं कोई केस हार गई है कोई कंपनी नाउ दे हैव टू पे पीएफ ऑन एवरी ऑल टाइप्स ऑफ पर्स सूर्या जो केस है सूर्या रोशनी उसमें सूर्या केस सूर्या रोशनी का केस था वो केसेस के पर सुप्रीम कोर्ट ने पीएफ के डेफिनेशन को क्लियर किया है राइट एंड क्लियरली उसमें ये चीज लिखी है अप टू 15,000 दिस इज ओनली एप्लीकेबल ऑन जो स्टिक टू द सीलिंग लिमिट ऑफ द पीएफ दैट इज 15,000 राइट 15,000 तक जिनकी सैलरीज और जिनको पर्क्स मिलते हैं पर्क कौन से जो हमारे वेरिएबल पर्क्स हैं नॉन वेरिएबल पर्क्स हैं राइट नॉन वेरिएबल पर्क्स कौन से हैं कि हम करते हैं राइट उसमें सिर्फ हाउस रेंट को छोड़ के एचआरए के पार्ट को छोड़कर पार्ट जो आता है क्योंकि एचआरए का पार्ट कभी भी वेरिएबल नहीं वो नॉन वेरिएबल नहीं हो सकता है राइट सो उस कंडीशन में सिर्फ एचआरए को पार्ट को छोड़कर वेदर आप उसको पेमेंट कर रहे हैं उस कुछ और भी पार्ट्स हैं उसमें जिसको हम जो उसमें मेंशन किए गए हैं उनको छोड़कर पर जनरली क्या होता है हम ज्यादातर इंडस्ट्रीज में हम बेसिक वीडीए एचआरए कन्वेंस अदर अलाउंसेस बेसिकली जो सूर्य रोशनी वाला केस है दैट इज एप्लीक वो जिस पर डिसीजन गया था जो सुप्रीम कोर्ट तक गया था दैट इज ऑन स्पेशल अलाउंसेस हम इंडस्ट्री में बहुत जगह पर स्पेशल अलाउंसेस डाल दिया करते हैं राइट पुट कर दिया करते हैं अपने राइट तो वो स्पेशल अलाउंस के ऊपर है स्पेशल अलाउंसेस मींस फॉर द स्पेशल थिंग्स आप उसको हर महीने नहीं दे सकते हैं और अगर हर महीने दे रहे हैं तो उसका हर महीने एक स्पेसिफाइड रीजन होगा वो फिक्स नहीं रहेगा अगर आप किसी को स्पेशल अलाउंसेस 100 rupees दे रहे हैं तो मे बी वो डिफर कर सकता है 2 महीने 100 rupees हो सकता है थर्ड महीने चेंज हो सकता है राइट स्पेशल अलाउंसेस फॉर व्हाट स्पेशल अलाउंसेस एग्जांपल आपको परफॉर्मेंस अच्छी देनी होगी तो हम आपको कुछ एक्स्ट्रा देंगे तो दैट इज ऑन एन एग्जांपल बेसिस दैट इज स्पेशल अलाउंसेस राइट फॉर द स्पेशल पर्सन आप हर किसी को स्पेशल अलाउंसेस नहीं दे सकते हैं ओके तो उस स्पेशल अलाउंस को ऐड करना है कि नहीं करना For payment of PF. It is again, it is, हाँ, add करना है, for the PF purpose, अगर आप दे रहे हैं तो, that stick to 15,000, right? For example, किसी की salary, अगर 12,000 रुपए है, right? उसको आप 1,000 रुपए और special allowances दे रहे हैं, right? और convince 500 रुपीस दे रहे हैं, okay? Right? और एक HRA का part दे रहे हैं, right? ठीक है. Right? तो HRA को छोड़ने के बाद, बिल्कुल उसका 12,000 हो गया, राइट स्पेशल अलाउंसेस प्लस स्पेशल अलाउंस ऐड इन स्पेशल अलाउंस 1,000 rupees प्लस कन्वेंस जो आप उसको प्रोवाइड कर रहे हैं वो दैट मींस वो 13,500 rupees हो गए
राइट, तो 13,500 पे आपका पीएफ एप्लीकेबल होगा, पीएफ ठीक है राइट। अच्छा ये आपने जो नॉन वेरिएबल पर्क्स नहीं होने, नॉन वेरिएबल पर्क्स को नहीं जोड़ना, नहीं जोड़ना, नहीं जोड़ना, ठीक है ठीक है, थैंक यू सर। यस सर प्लीज गो अहेड। हाँ नमस्कार अश्विन जी, अश्विन जी मेरा सवाल ये था कि सर ने जो बोला है कि आपको मेडिक्लेम लेना पड़ेगा अपने वर्कर्स के लिए, तो मान लीजिए उनके पास मेडिक्लेम नहीं है सर, तो ये आयुष्मान योजना में अगर वो होंगे तो भी मुझे लेना पड़ेगा सर मेडिक्लेम उनका? सर आयुष्मान योजना इज डिफरेंट पार्ट राइट, और आयुष्मान योजना एक मेडिकल एक फैसिलिटी है राइट, जो गवर्नमेंट आपको प्रोवाइड कर रही है उसमें कोविड-19 की प्रोटेक्शन में। जी नहीं जी। सर वर्कर की बात कर रहा हूँ मैं, अगर आपने बोला कि कंपलसरी अपने वर्कर के लिए मेडिक्लेम लेना है, अगर मान लीजिए वो आयुष्मान भारत में उसका कवर है फिर भी मुझे उसके लिए मेडिक्लेम लेना है सर? सर फिर भी लेना है आपको, आप जो ESI में नहीं आते उनको लेना मैंडेटरी है कोविड-19 का इंश्योरेंस। तो वो कोई अमाउंट फिक्स है सर उसका कि मिनिमम इतने अमाउंट का लेना है कि कितने भी अमाउंट का ले सकते हैं सर? सर ये डिफरेंट डिपेंड करेगा पॉलिसी जो सेल आउट है, मे बी पॉलिसी हो सकता है, मे बी इंडिविजुअल पॉलिसी भी हो सकता है, मे बी आपके फंड्स के अकॉर्डिंग वो मैनेज कर सकते हैं, दैट इज स्ट्रिक्ट टू स्ट्रिक्टली एप्लीकेबल क्या वो ऑफर आपको दे सकते हैं राइट नाउ। आलोक जी इट वुड मोस्ट लाइकली बी ऑन द सैलरी दैट यू आर पेइंग टू देम because the insurance will also cover the government is trying to cover the your salaries under the as per the ESI act your salaries are paid so they want you to cover that part also. नहीं सर मेरे पास 8 से कम वर्कर हैं तो मेरा ESI PFF नहीं कटता है सर उनका। So you have to take a mediclaim policy for them. I think so you can contact any insurance company. आप एक group policy ले लें उसमें। कोई जो आपको एक अच्छा ऑफर दे रही है उसका पॉलिसी आप अडॉप्ट कर लें, सेम एज इट इज मोस्टली इंडस्ट्रीज। कोई मिनिमम थ्रेशोल्ड लिमिट रखी है सर उन्होंने कि 5 लाख का मेडिक्लेम देना है हर एक को या इंडिविजुअल से स्टाफ को देना है कि उनके परिवार को भी देना है? नो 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 नहीं नहीं परिवार को नहीं देना ठीक है, परिवार के लिए कोई डेफिनेशन नहीं है, सिर्फ कवर्ड के लिए डेफिनेशन है। अगेन कहूंगा कोई इंश्योरेंस बेस्ट ऑफर दे रही है तो आप उसके अकॉर्डिंग आप उस, और उसमें कुछ भी नहीं है कि आपको 5 लाख तक का कराना है, 50 लाख रुपए का कराना है, 1000 रुपए तक का कराना है, आपको कराना है, दिस इज इम्पोर्टेंट। जी सर जी। आशीष जी एक क्वेश्चन है मिस्टर अतुल भाटिया का, he says that my employees who draw salary up to 20,000 rupees, I have asked them for a salary cut of 50%. Some have accepted the offer and some did not. What is my legal responsibility? I think so you have already answered that they have to just prepare that draft and submit it to the local labor office or the factories. Draft, proposal draft, हाँ, exactly. Proposal draft करें, उसमें एक valid reason दें, उस valid reason के according वो information department को दें और वो submission करें. Yeah, that, और उसके according वो अपना follow करें rule को. So Atul ji, your answer is your question has been answered. Okay. Anyone else before we close the session? Sagar ji, if you would like to say a few words. Ashwini ji, one question. Please. Can we not pay the conveyance part of the salaries for this 1.5 month or lockdown period? Sir, anything which you are... I am saying that you are actual on the basic period. That is applicable on basic only, right? I'm not covering your HR, basic I'm plus parents allowance. If it is bifurcated in the salary, that is this order is applicable only up to that extent. Any conveyance allowance you're giving, any reading allowance, any tiffin allowance, anything else, it is not applicable to that. चलिए thank you. और किसी को कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं? Hello. Ashwini ji, Sagar ji, with your permission, I think if I could request Jatin ji to say a few words because he's been totally mute. First of all, my appreciation to Ipka and Ashwini ji, Sagar ji, and of course Mr. Alok, and very fine session today. I think there are a lot of queries which would always remain because it's a very dynamic topic. Although there are provisions which are always we can take for reference, but the ambiguity would remain
in this area because of every day we are being made aware about what the labor law says, because we have never thought of saying goodbye to our employees who have been serving us for a very long time. I request that whatever information has been shared today can be sent across through Gleaner to everybody. And of course, if there are certain more questions, we can share the email IDs of the respected gentlemen and advocates so that, you know, they can be contacted directly for any queries. Of course, IPCA has done this, session just to facilitate and assist our members. But whatever consultation they'll be doing with the respected, the gentlemen and their company would be on direct basis. We would be, really hopeful that we can host such events in future also. And I request Sagarji to share his views and close the session. Thanks a lot, gentlemen. Sagarji, if I can just request Karwaji, he has been very, he has a lot of questions always, and he's close to the government also network. If he could say a few words. Yeah, definitely. Karwaji, are you still there? I think so. Karwaji is not there anymore. Yeah. And okay, Sagarji, you can please close the session. If you want to speak something, if you want to say something. He's our chairman from IPCA from Kerala region. Mr. Suji, you are there? I think he's on mute. Okay, fine. Thank you very much for patiently listening. And Ashish ji and RC Mathur ji, thank you so much. Aaj to main yahi kahunga, sab hon har birwan ke hot chikne paat. To aaj to sara shrey आशीष जी की तरफ जाता है. उन्होंने बहुत ही संयम से और बहुत क्लियरली सभी प्रश्नों के सभी क्वेश्चन दिए हैं. तो आई वंस अगेन थैंक यू सो मच. और जैसा जतिन जी ने कहा है कि तो अगर इंडिविजुअल, अभी हम अश्विनी जी से रिक्वेस्ट करूंगा कि उनके ईमेल आईडी चैट बॉक्स पे डाल दें, जिससे कि और मेंबर्स को अगर उनकी कुछ क्वेरीज हैं, मेंबर्स वांट टू आस्क देयर क्वेश्चंस एंड वांट टू टेक कंसल्टेशन फ्रॉम माथुर एसोसिएट्स, सो दे आर वेलकम. आशीष जी, इफ यू कुड जस्ट शेयर योर ईमेल आईडी इन द वेब बॉक्स, वी विल सर्कुलेट इट टू एवरीबॉडी. या श्योर श्योर श्योर. अश्विनी जी, मैं आपको नंबर और ईमेल आईडी जो आप, जैसे कि मेरे आपसे बात हुई है, कुछ नोटिफिकेशंस मुझे आपको भेजने हैं, तो मैं आपको वो ईमेल आईडी एंड नंबर, दैट इज ऑलरेडी इन माय इनबॉक्स, राइट? सो आप क्या आप उनको शेयर कर सकते हैं मुझे? डेफिनेटली डेफिनेटली, ठीक है, आप मेरे को भेज दीजिए. मेरे अगर आप यार इसी में यहीं पे, अगर इसी जो चैट है Zoom की ग्रुप चैट है, इसी पे टाइप कर दीजिए. जस्ट अ मिनट. हां, तो इट विल बी विजिबल टू ऑल. इट विल बी विजिबल टू ऑल ऑफ देम. आज राजीव भाई ने भी बड़े अच्छे क्वेश्चंस पूछे हैं. आई थिंक जो हमारे मेंबर्स ने क्वेश्चन पूछे हैं, उससे सभी मेंबर्स को काफी बेनिफिट मिला होगा. एंड आई रियली थैंक यू. अशोक जी ने भी बहुत सेशन को इंटरेक्टिव रखा. मेरे पास सभी प्राइज नहीं है, नहीं तो मैं अशोक जी और राजीव भाई को डेफिनेटली प्राइज देता आज. इतना बढ़िया क्विज शो चला है. अश्विनी जी, यू वॉन्ट टू से समथिंग? मैं अनम्यूट करता हूँ आपको. अनम्यूट कीजिए अश्विनी जी, आपका म्यूट पर है जी. आई सेड अशोक जी वैसे ही आपसे पार्टी लेने को तैयार बैठे हैं. डेफिनेटली डेफिनेटली. तो दोस्तों, आज का सेशन के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद. आशीष जी और माथुर जी, सीनियर माथुर जी, दोनों को बहुत बहुत धन्यवाद तहे दिल से. और दोस्तों, फ्रेंड्स, वी आर अभी इस वीक का सेशन आज हम एंड कर रहे हैं. दिस इज द लास्ट सेशन ऑफ दिस वीक. We have run two sessions in this week, and again in the next week we are planning two more sessions. Those are going to be very very interesting, like today's session. And first session we will have on 27th April, that is on Monday.
and the renowned motivational speaker Mr. Sameesh Dalal is going to speak on this session, and his topic will be in and beyond the lockdown, how we can cope up with the lockdown. Or he will motivate us. He is a renowned lecturer from SP Jain Management Institute. So on Monday, same time, we will join with you. And on 28th, we have a panel discussion. Our renowned industrialist from all over India. And there are 4 or 5 people will be there. And the top name is chairman of Kamdhenu Spat, Mr. Satish Agarwal. He will be on our panel. Mr. Heman Jalan from Indigo Paints. He will be on the panel. Mr. Anil Parekh from Godavari Paints. He will be on the panel. And our very dear Mr. Dilip Raghavan, the editor of Paint India. He will be on the panel, and I'm requesting 1 or 2 people to be there on the panel. And this will be coordinated by our past president, Mr. Jatin Agarwal. So I'm taking Jatin ji's also permission for that. He will, in his election shabdon se, is session ko coordinate karenge. Jaise aaj Ashwini ji ka main bahut dhanyawad deta hoon. I am very, very much thankful. Ashwini ji ne bahut acha aaj session conduct kiya hai and bahut interactive banaya hai. So thank you, friends. So we will join again on Monday. So please be safe, take care of yourself and your loved ones. Aur apne भाभियों को, मेरी भाभियों, प्यारी भाभियों को बढ़िया बढ़िया खाना बना के, एक बढ़िया बढ़िया डिश बना के खिलाते रहो. आप सब सुन रहे हैं ना? ठीक है सर. आशी सागर जी, आप भी की आदेशों की काम वो थी, वेट थी. जी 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 जी. थैंक यू वेरी मच. नमस्ते टू एवरीबॉडी. बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, एंड हार्टली थैंक्स टू ऑल. राइट, थैंक यू. होप आई आंसर ऑल द थिंग्स, एंड स्टिल यू हैव समथिंग, I leave my contact number and email ID. You can contact me for this. Thank you. Sure, Ashish ji, this is such a time. RC Mathur ji se bhi kahunga ki wo bhi do shabd kahein. Ek bar Ashish ji unka mute kar, wo kar lenge. Ji ji ji, please Mathur sahab. Hello. Ji Mathur sahab. I am hearing you, Mathur sahab. Mathur sahab, aapki awaaz aa rahi hai, bataiye. Haan suni ji, kaisa raha session? सर आपके उसमें बहुत बढ़िया रहा. आशीष जी एक्सप्लेन्ड एवरीथिंग विद वेरी लॉट ऑफ पेशेंस. क्वेश्चंस वर रिपीटेडली आंसर आस्क्ड ऑन द सेम टॉपिक, बट आई थिंक सो इट वाज अ वेरी पेशेंटली दैट आशीष जी आंसर्ड ईच एंड एवरी क्वेश्चन. ओके ओके. देखिए ऐसा है अश्विनी जी, ऐसा है कि मोस्ट ऑफ या अभी जो सिनेरियो है प्रेजेंट, इसमें दो ही चीजें चल रही हैं, एक तो सेफ्टी मेजर और एक पेमेंट का इशू जो मेजर है. हाँ जी सर. पेमेंट का इशू जो मार्च अप्रैल का है, मार्च का तो मोस्ट ऑफ सभी लोगों ने पे कर दिया है एज ए ह्यूमिनिटी ग्राउंड, हालांकि वो लीगल लाइबिलिटी नहीं थी, फिर भी कर दिया है. और अप्रैल में भी अभी कोई ऐसा लॉज नहीं है जो आपको फोर्स करे कि भाई आप पेमेंट करें ही. डायरेक्शन जो दिए जा रहे हैं वो दिए जा रहे हैं, उसको ऐसा नहीं लें आप. बट मेजर के जो रहे हैं, सेफ्टी मेजर है, सेफ्टी मेजर्स आपको जरूर अपनाने हैं. जैसे अभी क्वेश्चन आया था कि फैक्ट्री शुरू करनी है, तो फैक्ट्री में भी दो कंडीशन है, एक एसेंशियल गुड्स की है और एक जनरल. एसेंशियल्स के लिए तो पहले भी छूट थी, लेकिन कुछ कंडीशन से ऐसे ही अब जो जनरल इंडस्ट्रीज के लिए है उनके लिए भी अब कुछ सोच रहे हैं, लेकिन जहाँ पर अभी ये पोजिशन ठीक नहीं है वहाँ पर वो छूट अभी नहीं दी जा रही, लेकिन दी जा रही है तो वो केवल फैक्ट्री एक्ट में सेफ्टी मेजर को अपनाते हुए दी जाएगी, जो भी डायरेक्शन टाइम टू टाइम देंगे. मेरा इसमें यही कहना. चलिए, थैंक यू सर, थैंक यू माथुर जी. चलिए फ्रेंड्स, ऑल द बेस्ट, एंजॉय योर डे. किसी भी मेंबर्स को किसी प्रकार की कोई क्वेरी हो तो हम उसके जवाब देने के लिए तैयार हैं और उसकी हेल्प करने के लिए तैयार हैं, अगर वो हमारी सेवाएं लेना चाहते हैं. राइट सर, राइट सर.
थैंक यू माधु सर, थैंक यू आशीष जी, एंड गुड डे टू ऑल, एंजॉय योर वीकेंड एंड वी मीट यू ऑल ऑन द मंडे, ऑन ट्यूसडे, मंडे एंड ट्यूसडे बोथ, यस, ओके, बाय बाय, ओके, बाय बाय.